हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल सेलूस कुजिन टुडे। और आज मैं लेके आई हूँ सर्दी, खांसी, ज़ुकाम एंड कोरोना वायरस से बचने के लिए एक आयुर्वेदिक काढ़े की रेसिपी जो बहुत ही आसानी से घर पे बन जाती है और बहुत ही जल्दी से बन जाती है। तो चलो शुरू करते हैं काढ़े की रेसिपी। तो उसके लिए हमें यहाँ पे चाहिए 2 छोटे टुकड़े दालचीनी के, 8 से 10 पुदीने के पत्ते, 1 बड़ा पत्ता अजवाइन का लेंगे, 1 टीस्पून जितने धनिया के दाने लेंगे, 2 इलायची लेंगे, थोड़ी सी काली मिर्च लेंगे और 7 से 8 लौंग लेंगे और उसी के साथ थोड़ा टुकड़ा अदरक का लेंगे। अगर यहाँ पे आपके पास अजवाइन का पत्ता नहीं है तो आप रेगुलर अजवाइन के दाने भी यूज़ कर सकते हैं और सभी इंग्रेडिएंट इजीली आपको आपके घर पे मिल जाएंगे। तो ये बनाना बहुत ही आसान है। तो अब हम एक कूटने वाला बर्तन लेंगे और सभी चीज़ें इसके अंदर डाल देंगे और अच्छे से सभी चीज़ों को कूट लेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं सभी चीज़ों को मैंने अच्छे से कूट लिया है। तो अब हमें यहाँ पे 1.5 से 2 कप जितना पानी लेना है और अब हम इसके अंदर हमने जो इंग्रेडिएंट क्रश किए थे वो डाल देंगे। तो सभी चीज़ों को अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक उबाल आने तक हाई फ्लेम पे उबाल लेंगे। तो मिश्रण हमारा उबलने लगा है। अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर लेंगे और इसे 8 से 10 मिनट तक लो फ्लेम पे पका देंगे। तो 10 मिनट हो चुकी है गाइस और आप देख सकते हैं कि कलर भी बिल्कुल चेंज हो चुका है और काढ़ा हमारा बनके रेडी हो चुका है। तो अब हम इसे एक ग्लास में छान लेंगे। तो काढ़ा हमारा बनके रेडी हो चुका है। अब हम इसके अंदर 1 टेबलस्पून जितना नींबू का रस डालेंगे और 1 टीस्पून जितना हनी डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो सर्दी, खांसी, ज़ुकाम एंड कोरोना वायरस से बचने के लिए काढ़े की रेसिपी रेडी हो चुकी है गाइस। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा। थैंक यू गाइस।